अस्सलाम वालेकुम। ऐसे ही दरिया चढ़ा पे वही टाइम निशानी ला गए ना, तो यही समझो जो हम निशानी कने भी अगे तो टुर वो तोड़ तक वो पुड़िया पिन वैस ये सामने ए पई है वो परों ओ पई है वे इन मतलब है जो दरिया चढ़दा पे ए वो बनी त्रुटि अपनी बंद है निकी जाई वह आसरा है समझो। वह दुआ करो अल्लाह खैर करे। तो पिछू जरा पानी दसे ने पेंदो तकरीबन 1,77,000-78,000 हुण जरा मौजूदा चलदा पे यानी अज वो जंग दो ते भाई इसे ले बुलाओ चा।